क्या आपका भी वॉशिंग मशीन वॉश करते वक्त ऐसे ही आवाज़ कर रहा है? तो डिस्प्ले पे दिए हुए नंबर पे संपर्क करें और घर बैठे सर्विस पाएँ। वॉशिंग मशीन में इस प्रकार से आवाज़ आने का कारण है कि गियर बॉक्स ख़राब हो जाना। ये गियर बॉक्स हम चेंज कर देंगे तो इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। पुराना गियर बॉक्स को बाहर निकाल के नया वाला गियर बॉक्स उसके जगह में फिट कर दिए हैं। अब पानी भर के मैं आपको इस पर वॉश चला के दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं वॉशिंग मशीन बिल्कुल स्मूथ चल रहा है। अब किसी प्रकार से इसमें कोई आवाज़ नहीं है। अब इनका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है।